बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चाय या कॉफ़ी के दाग। चाय या कॉफ़ी के कप से चाय की पत्ती या कॉफ़ी के दाग धब्बे दूर करने के लिए इनमें बेकिंग सोडा डालकर हल्के हाथ से रगड़ें। दाग साफ हो जाएंगे। ताज़ा चपाती। चपाती रोटी को ताज़ा रखने के लिए इसके डब्बे में थोड़ी सी अदरक रख लें। इस तरह चपाती नरम और ताज़ा रहेगी। बैक्टीरिया से पाक टूथब्रश। टूथब्रश को बैक्टीरिया से महफूज रखने के लिए हफ्ते में एक मर्तबा नमक मिले गर्म पानी से धोएं। मोज़ों की सफाई। बच्चों के स्कूल के मोज़े बाज़ात पीले पीले हो जाते हैं। इनको दोबारा सफ़ेद करने के लिए पानी में सफ़ेद सिरका मिलाकर साबुन के साथ धो लें। मोज़े सफ़ेद भी हो जाएंगे और सॉफ्ट भी हो जाएंगे। ब्लेंडर की सफाई। ब्लेंडर को इस्तेमाल करने के बाद साफ करने के लिए इसमें इतना पानी डालें कि वो पानी के अंदर डूब जाए। इसमें साबुन या वॉशिंग डिटर्जेंट डालकर चलाएं। 1 मिनट के बाद सारा पानी निकालकर इसको धोकर खुश्क करके रख लें। सालन में नमक ज़्यादा। अगर सालन में नमक ज़्यादा हो गया है तो ज़रा सा नींबू का रस डाल दें या छिला हुआ सालिम आलू डाल दें, वो इजाफी नमक जज़ब कर लेगा। नारियल काटना। अगर नारियल को 2 बराबर के हिस्सों में काटना है तो इसे तोड़ने से कबल चंद सेकंड के लिए आग पर गर्म कर लें। हेयर डाई के निशान। बाज़ वक्त हेयर डाई के निशान कपड़ों पर आ जाते हैं। इनको दूर करने के लिए थोड़ी सी ग्लिसरीन गर्म करें और निशान पर लगाकर छोड़ दें। 15 मिनट बाद वॉशिंग पाउडर के साथ धोकर इस्त्री कर लें। आइसक्रीम के दाग। बच्चों के कपड़ों पर आइसक्रीम के दाग पड़ जाएं तो यूरिक एसिड और 1 चाय का चम्मच ग्लिसरीन मिलाकर धब्बों पर लगाएं। थोड़ी देर बाद वॉशिंग पाउडर के साथ धोकर इस्त्री कर लें। मिर्चों की पिसाई। अगर सुर्ख साबित मिर्च पीसते वक्त इनके बीज साबित रहते हों तो इन मिर्चों में 1 टेबलस्पून पकाने का तेल डालकर पीसें। मिर्चें बिल्कुल बारीक पीस जाएंगी। प्याज की बू हाथों से दूर करनी हो तो थोड़ा सा नमक हाथों में मल लें। मछली की बू। मछली पकाने से पहले इस पर लीमू का रस या सिरका मलकर कुछ देर रख दें तो इसकी बू दूर हो जाएगी। आई होप सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आप लोगों के लिए नॉलेजेबल रही होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करते जाएं और इस तरह की मुफीद मालूमात के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।